राघव एक अनोखा बंदर था। इंसानी शरीर लेकिन बंदर का चेहरा। बचपन से ही उसे गाने का शौक था। जंगल में जब सब जानवर उसकी शक्ल पर हंसते, वो पेड़ों की डाल पर बैठकर सुरों में अपना दर्द उड़ेल देता। एक दिन एक म्यूजिक डायरेक्टर जंगल में मिल गया। राघव की आवाज सुनकर वो चौंक गया। इतनी सोलफुल आवाज, और वो भी एक बंदर से। शहर ले जाकर उसने राघव को ट्रेनिंग दी। राघव का पहला गाना वायरल हो गया। आवाज नहीं, एहसास हूं मैं। लोग उसकी शक्ल नहीं, उसकी कला से प्यार करने लगे। अब वो मंच पर खड़ा गाता है। दुनिया के लिए एक अजूबा, लेकिन खुद के लिए एक सपना।